साइक्लोन क्या बताएंगे। अभी सुबह 4 बजे से अभी तक वाले नींद नहीं आए, ठीक है ना। हम लोग जाग के ही रह गए। अभी भी वाले हो सकता है, कभी भी कुछ भी हो सकता है। अभी भी कटा ही नहीं है। आने वाला ज्वार जो आएगा, टाइट जो आएगा, उसके बाद में वाले कुछ कह सकेंगे। सेफ्टी रहना चाहिए हम लोगों को। और कल भी बहुत ज़्यादा तेज़ हवा, हाँ, तेज़ हवा हुए थे वाले, बारिश भी बहुत जोर आए थे, ठीक है ना। कभी भी और भी वाले आ सकता है। कल अभी भी बारिश हो सकता है। ऐसा कोई बात नहीं कि वाले बारिश चल गया, वाले अभी भी है, हो सकता है। तो यहाँ में तो सभी लोग तो सेफ है। अभी भी सेफ है, वाले कुछ भी हो सकता है। और आपका जो बीच है, आगे जो बीच होगा वाले, आप उधर जाइएगा तो देख सकेंगे। दुकान सब लोग छोड़ के चला गया। जितना भी सामान है वाले सेफ जगह कर दिए वो लोग। अभी भी 2-4 दिन और लग जाएंगे खुलने में। आप लोग भी अलर्ट में हैं? हाँ, हम लोग अलर्ट में हैं।